Okay, girls. The next number is 73 minus 4. बेटे के फाइनल्स आ रहे हैं ना? मैडम चिकन 65। चिकन क्या? 65. 65? छी! आज कुछ है क्या? पनीर को पक्का 95 मिला होगा, तभी तो पनीर पसंद है। मटन को तो 100 और इनको देखो 65। नालायक। हाई मार्क्स के दीवाने, तो आइए MTV क्वेश्चन मार्क्स वर्कशॉप पे, खास उन पेरेंट्स के लिए जिन्हें चाहिए सिर्फ और सिर्फ टॉप मार्क्स। रजिस्टर ऑन mtvquestionmarks.com। अंडा लाऊं क्या?